तो इस वाले हॉल में से कौन सी कार निकल पाएगी, चलिए दोस्तों देखते हैं। तो नंबर 1 पे जाती है BMW M3। BMW कार 3D देख सकते हैं क्या होता है। निसान GTR। आप जाने वाले निसान GT कार देख सकते हैं क्या होता है। फरारी। डिफेंडर कार जा रही है, डिफेंडर कार पार हो चुकी है भाई। मस्टैंग GT। आप देखिए किया जा रहा है। ओडी। ओडी कहा जा रही है, देख सकते हैं क्या होता है भाई। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। लैम्बोर्गिनी सियान। लैम्बोर्गिनी कार देख सकते हैं, लैम्बोर्गिनी जीत पाते कि नहीं। यो भाई लैम्बोर्गिनी जीत गई भाई, वीडियो को लाइक कर देना।